अगर आपको रात में सोने के दौरान खर्राटा आता हो, नींद कंप्लीट नहीं होता हो और उसके दौरान बीच बीच में नींद आपका खुल जा रहा हो, अर्ली मॉर्निंग में हेडेक होता हो, थकावट महसूस होता हो और बार बार दिन भर में नींद आ रहा हो या कुर्सी पे बैठे बैठे आप सो जा रहे हैं, ड्राइविंग के दौरान सो जा रहे हैं, तो ये एक पर्टिकुलर बीमारी का सिम्टम है। इसको आप नजरअंदाज ना करें। हो सकता है आप ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया से सफर कर रहे हो।